الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أمين يا رب العالمين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کے سیشن میں انشاءاللہ ایک بڑی عجیب سے موضوع پہ بات ہوگی اور وہ عجیب سا موضوع ہے التفات اسے عربی میں کہتے ہیں التفات یہ قرآن کا ایک بڑا بہت بڑا فینومینان ہے اور اس میں بہت بڑا کانسیپٹ ہے تقریباً ہر بڑی صورت میں استعمال ہوا ہے بلکہ چھوٹی صورتوں میں بھی پایا جاتا ہے پہلے التفات کا کانسیپٹ سمجھ لیں پھر اس کی کم از کم دو یا تین مثالیں اس حلقے میں کرنے کی کوشش کرتے ہیں کور کرنے کی کوشش کرتے ہیں التفات اصل میں کہتے ہیں کسی انسان کا ایک رخ سے دوسری طرف مڑنا آپ کبھی کسی دعوت میں جاتے ہیں تو ایک صوفے پہ دو دوست بیٹھے ہیں دوسرے پہ کچھ اور دوست بیٹھے ہیں کچھ لمحوں کے لیے آپ ان سے بات کر رہے ہیں پھر آپ ہٹ کے ان سے بات کرنی شروع کر دیتے ہیں پھر دوبارہ ان سے بات کرنی شروع کر دیتے ہیں آپ کا منہ کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر یعنی آپ ایک گفتگو نہیں ہے ایک بات چیت نہیں ہے مختلف بات چیتیں ہو رہی ہیں مختلف کانورسیشن چل رہی ہیں اور آپ کبھی اس میں حصہ لیتے ہیں کبھی اس میں کبھی اس میں کبھی اس میں ہوتا ہے نا اسے کہتے ہیں التفات اسے کہتے ہیں التفات اس کو ایک مزید مثال کے ذریعے سے سمجھ لیں اللہ تعالیٰ کبھی کبھی نقطۂ نظر کے بارے میں ایسی چیز بتاتا ہے اور ایسی تصویر کھینچتا ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب میں مثال کے طور پہ اس غزوے کا ذکر کیا ہے جو سلسلے میں پہلے میں ذکر کر چکا ہوں غزوہ خندق جس میں ایک ڈچ اور ایک خندق کھودی گئی تھی اب مسلمان اندر پھنسے ہوئے ہیں اب اس واقعے کا ذکر ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم ایمان والوں اللہ تعالیٰ کی جو تم پر نعمت ہے اس کا ذکر کرو اذ جاءتکم جنود جب تم پر حملے کرنے کے لیے فوجیں آئیں فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا تو ہم نے ان کے خلاف آندھی بھیجی ہوا بھیجی اور ایسی فوجیں بھیجی جن کو تم نہ دیکھ سکتے تھے رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا ایک تو آندھی بھیجی آندھی سے مقصد کیا ہے باہر کیمپ لگائے ہوئے ہیں ان لوگوں نے انتظار میں ہیں کہ کب موقع ملے کہ مدینے پہ حملہ کریں اب کیمپ لگائے ہوئے ہیں تو وہاں کہیں چولہا جل رہا ہے کوئی باربیکیو ہو رہا ہے آندھی آئی اور وہ پورا چولہا جو ہے وہ پلٹ گیا اب کیمپ کو آگ لگ گئی جانور بھاگ گئے مسئلہ کھڑا ہو گیا اور سارا مسئلہ کہاں سے کھڑا ہوا آندھی سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حملہ ہوا آندھی کا وہ جنود لم تروہا اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اور مزید فوجیں بھیجی جن کو تم دیکھ بھی نہیں سکتے یعنی فرشتوں کی فوجیں انہیں تم دیکھ بھی نہیں سکتے وکان اللہ بما تعملون بصیرا اور یہ تو ان کا حال جو کچھ تم کر رہے تھے مدینے کے اندر اس کا بھی اللہ تعالیٰ کو پورا پورا ویو تھا اس پر اللہ تعالیٰ کی پوری نظر تھی بصیر کہتے ہیں اس انسان کو جس کی کسی چیز پر پوری پوری نظر ہو پوری نظر ہو یعنی میں پوری طرح سمجھتا ہوں کسی شے کو بصیر ہوگا مثلا اگر آپ کہیں میں اس گھر کا بصیر ہوں صرف یہ بات نہیں ہے کہ مجھے یہ گھر نظر آ رہا ہے اس گھر کا اندر باہر اس کی فاؤنڈیشن اس کا انٹیریئر تمام چیزیں مجھے پتہ ہیں اچھی طرح مجھے پورا ویو ہے پورا سکوپ ہے اس کا اس اینٹیٹی کو اس انسان کو بصیر کہا جاتا ہے اسی سے بصیرت کا لفظ نکلا ہے بصیرت جس کو کسی گہرائی میں بات سمجھ آتی ہو اس کے ہاں بڑی گہری بصیرت ہے اس کا لفظ اردو میں بھی استعمال ہے عربی میں بھی استعمال ہے ھذا الرجل ذو بصیرۃ اس انسان میں بڑی بصیرت ہے یعنی بڑی گہری نظر ہے موازی پہ اچھا اور پھر اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تم جو کچھ کر رہے تھے مدینے کے اندر اس پر اللہ تعالیٰ بہت پوری طرح نظر رکھے ہوئے تھا بصیر تھا اب اگلی آیت میں اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کی بصارت کیسی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ جب بصیر ہوتا ہے اور ہم بصیر ہوتے ہیں اس میں کیا فرق ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم جب وہ تم پر حملہ کرنے کے لیے آئے اوپر سے تمہارے اور نیچے سے تمہارے کہنے کا مقصد ہے مدینہ کے بارڈر ہیں مدینہ کے بارڈر پہ فوجی کھڑا ہے صحابی کھڑا ہے فوجی وہ یا تو ایک بارڈر پہ کھڑا ہوگا یا دوسرے بارڈر پہ کھڑا ہوگا ایک فوجی دونوں بارڈر کو دیکھنے سے تو رہا کیونکہ وہ دونوں مختلف شہر کے دوسرے حصے ہیں ایک اس انتہا پہ اور دوسرا دوسری انتہا پہ اچھا اللہ تعالیٰ کے پاس ایک ویو ہے اس ویو سے وہ بتا رہے ہیں اپنے کیا نام ہے نقطۂ نظر سے بتا رہے ہیں کہ کچھ فوجی تمہارے اوپر حملہ کرنے اوپر سے آ رہے اور کچھ
नीचे से आ रहे हैं। अब कौन है एक इंसान जो फौज को देख सके ऊपर से आते हुए और नीचे से आते हुए, उस शुमाली और जनूबी दोनों बॉर्डर्स को एक दफ़ा में देख सके, ये इंसान के लिए तो मुमकिन है नहीं। इसको आप कहेंगे एरियल व्यू, कोई हेलीकॉप्टर से या हवाई जहाज़ से व्यू देख ले तो उसको शायद नज़र आता हो कि दोनों तरफ से फौजें आ रही हैं। यहाँ तक कि अगर आप भी कभी जहाज़ में लैंड कर रहे हों तो अगर बड़ा शहर हो तो आपको शहर के पूरे कोने नज़र आते हैं, नहीं शहर कहाँ ख़त्म हो रहा है वो भी पता नहीं चलता, यानी हमारी भी इतनी बसीरत नहीं। लेकिन अल्लाह ताला ने ऊपर से एक व्यू दिखा दिया कि देखो फौजें ऊपर से भी आ रही थी, नीचे से भी आ रही थी, उस तरफ से भी आ रही थी, इस तरफ से भी आ रही थी। अब अगला हिस्सा आयत का देखें किस तरह अल्लाह ताला का नुक्ता नज़र बदलता है। وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارِ, जब आँखें खुली की खुली रह गई थी। फिर आगे अल्लाह ताला की का नुक्ता नज़र, وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ, और दिल हल्कों तक उतर आए थे। एक ही आयत में मुख्तलिफ नुक्ता नज़र अल्लाह ताला ने पेश किए हैं, एक ऊपर से, एक शक्ल का, एक दिल का और एक ख्यालों का। और पिछली आयत में था وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا, देखो अल्लाह ताला तुम जो कुछ कर रहे थे उसकी अल्लाह ताला को पूरी नज़र अल्लाह ताला की, पूरा मामला अल्लाह ताला की नज़र में था। उसका एक थीसिस प्रेजेंट किया जा रहा है, देखो अल्लाह ताला की नज़र कैसी होती है, कैसे देखता है खुदा तुम्हारा, सुभान अल्लाह। तो ये पहली मिसाल थी इल्तिफात की, देखें कैमरा बदल रहा है। दूसरी मिसाल इल्तिफात की बड़ी दिलचस्प सी मिसाल है, कुरान में क्या बनी इसराइल से खिताब है, यानी डायरेक्ट खिताब है, क्या उन्हें नाम से पुकार कर उनसे बात की गई है, अल्लाह ताला ने उनसे बात की है, हाँ, या बनी इसराइल तो कहा है, या बनी इसराइल इसराइल की औलाद सुन लो, हमें भी डायरेक्टली पुकारा है, या अय्युहल लज़ीना आमनू, यानी अल्लाह ताला कभी हमसे कभी और से बात करते हैं, होता है कि नहीं। अच्छा इस आयत को ज़रा सुन लें और समझने की कोशिश करें, وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ। इस अजीम आयत में तकरीबन दो तिहाई आयत जो है उसका खिताब बनी इसराइल से है, दो तिहाई, एक ही आयत के अंदर बात हो रही है बनी इसराइल से और उनसे डायरेक्टली बात हो रही है। अल्लाह ताला कह रहे हैं وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, मैंने तुम पर बादल भेजे, وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, और तुम पर मैंने मन्ना और सलवा की नेमतें दी, كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ, उन अच्छी चीज़ों से जिनका रिस्क मैंने तुम्हें दिया है उनसे खाओ, अच्छी चीज़ों को खाओ। अब खाओ, तुम पर बादल भेजे, तुम पर मन्ना सलवा भेजा और तुम खुलकर खाओ, अच्छी चीज़ें खाओ, यह आपसे डायरेक्ट बात हो रही है ना, डायरेक्ट बात हो रही है। अब इसी आयत में बग़ैर किसी इनकिता के, बग़ैर किसी कता के, फौरन ही एकदम से इल्तिफात आता है, एक तरफ से रुख बदलता है आयत का, वमा वलमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया बल्कि वो अपने ऊपर ही जुल्म ढाते थे। उन्होंने, मेरी तवक्को ये थी अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम पर बादल छाए गए, तुम पर मन्ना व सलवा की नेमत आई, तुमसे कहा खाओ और पियो, खाओ जो अच्छी चीज़ें खाओ, तुमने हम पर जुल्म नहीं किया, अपने ऊपर ही जुल्म किया, तुम तक ही बात रहती, लेकिन एकदम तुम वाली बात ख़त्म, उन लोगों ने हम पर जुल्म नहीं किया, उन्होंने अपने ऊपर ही जुल्म, तुम लोगों को मैंने जवाब सिखाए, तुम लोगों के साथ मैंने दोहराई की बार बार, यहाँ तक कि मैंने तुम्हें एग्ज़ाम की कॉपी भी दे दी और उसके साथ आंसर की भी दे दी, तुम लोग फिर भी फेल हो गए, किस किस्म के निकम्मे लोग हो तुम लोग, बुरा मत मानना, मैं मिसाल दे रहा हूँ। अच्छा अब मैं आपको ये मिसाल दे रहा हूँ, लेकिन जब मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ और आपको डांट रहा हूँ तो सुन कौन रहा है, वो लोग, लेकिन वो लोग खुश नहीं हैं, वो लोग इस बात से मुस्कुराने लगे, देखो ज़रा उनकी खींच रहे हैं आज ना, यहाँ किसी को खुशी नहीं है, पता है क्यों खुशी नहीं है, कल तुम बेचारों का इम्तिहान है, आज इनकी खिंचाई हो रही है, परसों तुम ज़बीहा होगे, यही बात है ना, यही मसला है ना। तो बात तो आपसे की जा रही है लेकिन डर वो लोग रहे हैं, क्योंकि आपके तो इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, आपका तो मामला, आपका तो जनाजा पढ़ा जा रहा है, वो बेचारे अभी भी हयात हैं तो उनको खौफ लगा हुआ है कि कल हमारा क्या होगा, समझ रहे ना बात। तो अब देखें, मैंने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया, क्या कुछ नहीं किया, देखो उन्होंने मेरे साथ ज्यादती नहीं की, अपना ही नुकसान कर रहे हैं। अब मैंने जो मुड़ के इस तरफ बात की, उनकी तरफ इशारा करके बात की, तो इसे इल्तिफात ही कहेंगे ना। अल्लाह ताला बनी इसराइल से बात कर रहे हैं, कह रहे हैं तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया, तुम्हें बादल दिए, मन्ना सलवा दिया, कहा खुल के खाओ, उन्होंने मेरे साथ ज्यादती नहीं की,
उन्होंने अपने साथ ही ज्यादती की। ये बात अब किससे की जा रही है? मुसलमान से की जा रही है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला को पूरी तरह इल्म है कि बनी इसराइल भी सुन रहे हैं और मुसलमान भी सुन रहे हैं, और कहीं गलती से मुसलमान ये सुन के ये ना समझ ले कि देखो बनी इसराइल की तो बड़ी खेची है कुरान में, उफ उनका तो बड़ा उनका तो नंबर आया है कुरान में, उनके बारे में बात नहीं हो रही मियाँ, उनकी तो बारी गुजर चुकी, उनका तो जनाजा निकल चुका, असल बात किसकी हो रही है? आपकी बारी है साहब, आपकी बारी है। उन्होंने हमारे साथ ज्यादती नहीं की, वो अपने साथ ही ज्यादती कर रहे थे। सुन लो अच्छी तरह, यह है इल्तिफात कुरान का, बड़ी अजीम शह है और ये बहुत ध्यान रखने की बात है। अगर ध्यान ना रखे ना इंसान इल्तिफात पे तो अंदाज़ा नहीं होता बात क्या की जा रही है। आज सुबह मैं सूरह अहकाफ की आयत पढ़ रहा था, उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया वलकद अहलकना मा हौलकुम मिनल कुरा वसरफनल आयात लअल्लहुम यरजीउन। मैंने मक्के वालों से बात हो रही है और कहा जा रहा है तुम्हारे इर्द गिर्द के बहुत सारे गांव मैंने बर्बाद किए हैं, तुम्हारे इर्द गिर्द के बहुत सारे करिए थे जिन्होंने मेरे खिलाफ बगावत की और मैंने उन्हें तसमस कर दिया, बिल्कुल ख़त्म कर दिया। और फिर मैंने मुख्तलिफ किस्म की आयात तुम्हारे सामने पेश की हैं, वसर्रफ़नल आयात, एक तरह का दर्स नहीं दिया, मुख्तलिफ तरह के दर्स दिए हैं, एक तरह से बात समझाने की कोशिश नहीं की, बहुत मुख्तलिफ तरह से बात समझाने की कोशिश की है, लअल्लहुम यरजीउन, ताकि वो लोग वापस आ जाएं। बात कहाँ शुरू हुई थी? तुम्हारे इर्द गिर्द के गांव मैंने बर्बाद किए हैं, बहुत तरह से बात समझाई है ताकि वो लोग वापस आ जाएं। ये नहीं कहा ताकि तुम लोग वापस आ जाओ, बात तो तुमसे शुरू हुई थी, ये वो का क्या मसला है? वो का मसला यहाँ ये है कि एक तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दूसरी तरफ कुरैश, कुरैश से बात की जा रही थी, देखो तुम्हारे इर्द गिर्द के बड़े गांव बर्बाद हो चुके, तुम्हारे लिए भी बहुत सारी आयात आ चुकी, आ किस लिए चुकी? ताकि ये लोग वापस आ जाएं, ए नबी ताकि ये लोग वापस आ जाएं। यानी अब वो तो बात करने के भी लायक नहीं है, अब रसूल से बात की जा रही है। ये इल्तिफात है, एकदम से कैमरा बदल जाता है। अब इस कैमरे को बदलने में और नुक्ता नज़र बदलने की हमें असल में पता है क्यों आदत है? क्योंकि हम फिल्में बड़ी देखते हैं, फिल्म में और ड्रामे में और टीवी प्रोग्राम में बार बार कैमरा एंगल बदलता कि नहीं बदलता, होता है कि नहीं, और हमें एहसास भी नहीं होता कि कैमरा एंगल बदल रहा है। अगर एक ही कैमरे पे एक ही एंगल पे सारा ड्रामा रहे तो इंसान बोर हो जाता है कि नहीं? और ये तो नई जदीद फिल्मी टेक्निक है, लेकिन ये जदीद फिल्मी टेक्निक नहीं है, इसका इस्तेमाल कुरान में है, कुरान में है। नुक्ता नज़र बार बार बदलता जाता है। जब इंसान को इस बात का एहसास नहीं रहता और वो सिर्फ तर्जुमे में कुरान पढ़ता है ना बगैर सोचे समझे, तो उसको एकदम से अजीब सा लगता है, ये बात कैसे बदल गई? अभी तो कुछ बात हो रही थी, अब कुछ और हो रही है, अब ये था अब ये हो गया। लेकिन जब आप फिल्म देख रहे होते हैं तो आप फौरन पॉज करके, या अभी तो एक झगड़ा हो रहा था, ये दूसरी तरफ कैमरा कहाँ चला गया, वो पुरानी बात कहाँ गई? किसी को इतराज़ नहीं होता, बड़े खुश होते हैं, यार इस प्रोग्राम में कैमरा मैन ने बड़ा अच्छा काम किया है। कभी कभार बात होती है गायब से शुरू होती है, यानी उसकी बात हो रही है और फिर फौरन तुम पर बात आ जाती है। कुरान में ये बड़ा ज़बरदस्त फिनोमेना है। उसकी मैं सिर्फ आपको एक सिली सी मिसाल देता हूँ ताकि आप उसको खुद ही आप ढूंढे कहाँ मिले आपको मिसाल कुरान के अंदर। मैं क्लास में आया गुस्से में क्योंकि एक तालिब इल्म ने चीटिंग की है इम्तिहान में। अब मैं ऐसे पेपर अपने ऐसे करके, कुछ लड़के समझते हैं कि मुझे पता नहीं चलेगा, वो ऐसे अकलमंद हजरात हैं हमारी क्लास में जिनको कुछ अंदाज़ा नहीं कि मैं भी पता कर सकता हूँ कि गूगल से आपने कहाँ से ऐसे चोरी किया था। कुछ लोग ऐसे हैं जो बड़ा अपने आप को फैला हुआ समझते हैं। अब मैं कुछ लोग, कुछ हजरात, वो लोग, अब जिसने की थी चीटिंग उसको थोड़ा सा तो एहसास है शायद मेरे बारे में बात हो रही है, लेकिन वो ये भी सोच रहा है, उसमें उम्मीद भी है कि शायद किसी और की तरफ उंगली उठ जाए अभी तक। और जो बिल्कुल ही लापरवाह है उसको तो वो तो वैसे ही क्लास में ध्यान नहीं देता, तो वो ये बात भी नहीं सुन रहा। अब मैं कुछ लोग के दरमियान कहता हूँ, अब्दुल करीम इधर आना ज़रा। अब वो और कुछ लोग से बात एकदम कहाँ गई? तुम पर गई। अब वहां वो से जब तुम पर बात जाती है फौरन तो क्या होता है? ओह, एकदम से इंसान घबरा सा जाता है, मेरे बारे में बात हो रही थी, मेरी वाकई मुझे, हाँ इधर आना जरा। उफ, और ये मैं क्योंकि मैं टीचर हूँ, प्रोफेशनली मैं टीचर हूँ और मुझे करने का बहुत शौक है, चीटिंग हो ना हो मैं जस्ट रैंडमली बगैर किसी वार्निंग के किसी ना किसी को मैं पकड़ के, इधर आना ज़रा कुछ बात करनी है।
कोई नर्वस लग रहा हो ना, उसे मैं खास कर करता हूँ तंग, उसे मैं ज़रा आपसे बात करनी है ज़रा। उस्ताद इज़ एवरीथिंग ओके? सब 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 ठीक तो है? मैं कहता हूँ इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ज़रा ऑफिस में आके बात कर लेना, अलग अलग से बात करनी है तुमसे। अब वो आके बैठेगा, मैं आगे सामने अपने ऑफिस में आके, मेरे सामने कुछ खाली कागजात हैं, लेकिन मैं उनको ऐसे देखता हूँ जैसे बड़ी अहम उसमें कोई फ़ाइल मैंने तैयार की हुई है, और मैं उसको देखते देखते वो बेचारा नर्वस बैठा हुआ है। फिर मैं उससे कहता हूँ अच्छा मैं कुछ बात करना चाह रहा हूँ, लेकिन ऐसा करो तुम दरवाज़ा पहले बंद कर दो। फिर वो दरवाज़ा बंद करता है। फिर मैं उससे कहता हूँ मैं कहना चाह रहा था कि तुम बहुत अच्छा काम कर रहे हो और कीप इट अप, अब जाओ। लेकिन बुलाने से और ये किसी को एकदम से पुकारने से होता क्या है, एक खौफ आता है, एक यू नो वहशतदारी हो जाती है इंसान पे, मेरी बारी। यही फिनोमेनन कुरान में इस्तेमाल हुआ है सुभान अल्लाह। और इस पे से हम ऐसे गुजरते हैं ये क्या हुआ, ये तुम वो से तुम पर कैसे बात चली गई। इट्स ऑल ऑफ इट इज साइकोलॉजिकल। सुभान अल्लाह। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान अल हकीम व नफअनी व इयाकुम बिल आयत।